कराटे ये बहुत नॉर्मल साउंड करता है, कराटे तो सब लोग लेते हैं, लेकिन कराटे रेगुलर लेना, दूर दूर से आवाजें बनना, क्या ये नॉर्मल है? नहीं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज वाधवानी है। करीबन 10 सालों से मैं बहुत सारे पेशेंट्स को एज ए स्लीप एक्सपर्ट हेल्प करता आया हूँ। कराटे एक बहुत बड़ी बीमारी का सिम्टम है जिसका नाम है स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया का मतलब रात को सोते वक्त आपकी सांस रुकती है और खराटे बहुत तेज बजते हैं। ये आपके बेड पार्टनर को नहीं, ये आपको भी आपकी हेल्थ को बहुत डिस्टर्ब कर रहे हैं। इन पेशेंट्स में ये पाया गया है कि इनको जब सुबह उठते हैं तो सर में दर्द बना रहता है, लगता है नींद पूरी नहीं हुई। कभी कभी अगर ये खाली बैठे हैं दिन में तो बैठे बैठे नींद आ जाती है। और अगर ये पेशेंट्स गाड़ी चला रहे हैं तो उनका एक्सीडेंट होने का चांसेस बहुत बढ़ जाता है और बहुत सारे एक्सीडेंट हो भी चुके हैं। तो ये देखना कि सिर्फ खराटे लेना नॉर्मल है, ये एकदम गलत है। दूसरा, अगर इन पेशेंट्स को ब्लड प्रेशर, डायबिटीज जैसी बीमारी है तो उसके कंट्रोल में बहुत इशू आता है। वो डोजेज बढ़ती जाती हैं लेकिन कंट्रोल नहीं होता। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आज ही अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए हमें कांटेक्ट कीजिए। धन्यवाद।